अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये एक बार फिर हिकमत की दुनिया में मेरे तमाम यूट्यूब के फैमिली मेम्बरान को खुश आमदीद। आज हम जिस जड़ी बूटी के मुतल्लिक़ बात करेंगे वो एक बहुत आम सी और बहुत मशहूर जड़ी बूटी है। उसको कहते हैं मगज़ बनोला या पंबा दाना। जिसके बारे में मज़ीद बात करने से पहले मेरे तमाम नए आने वाले दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो अब तक बआसानी पहुँच सके। तो बात कर रहे थे मगज़ बनोला के मुतल्लिक़। इसको पंबा दाना भी कहा जाता है, पंजाबी में इसको वड़ेवे के बीज कहा जाता है। इसका मजाज है गरम तर और दूसरे दर्जे में। इसके फ़ायदे में आ जाते हैं मुसम्मी बदन, मुकव्वी बाह, मुवल्लद मनी और मखरज बलगम है। ये दर्द सर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और ख़ास तौर पर जरासीम की तादाद को बढ़ाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। दर्द सर के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। बराबर वज़न तुखम खशखाश के साथ पीस कर इसको आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम आप पानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं इसके मसले की। मसला जो है इसका मगज़ बनोला का जो मसला है वो बनफ्शा है। खमीरा बनफ्शा ले लें या शरबत बनफ्शा ले लें, उससे इसके नुकसानात को कम किया जा सकता है। इसमें विटामिन ई और विटामिन डी की बहुत सारी मिकदार मौजूद होती है। फास्फोरस भी इसके अंदर पाया जाता है। ये चेहरे के कील धब्बे छाइयाँ ख़त्म करने के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। अब मकवी बाग के लिए एक मैं नुस्खा आपके साथ शेयर कर देता हूँ। मगज़ बनोला, चलगोज़ा, बादाम, पिस्ता, अखरोट, ये सब चीज़ें 30-30 ग्राम और इसमें 150 ग्राम आप मिश्री ऐड कर लें। इनका सफ़ूफ बना लें। सुबह शाम एक एक चम्मच गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ये हर किस्म की कमज़ोरी, जिस्मानी, कोई हर तरह की आपकी कमज़ोरी को पूरा कर देगा। एक बात नोट ज़रूर कर लें, इसका मुसलसल इस्तेमाल आपके वज़न में इजाफे का बायस बन सकता है। ये चेहरे के कील धब्बे छाइयाँ भी ख़त्म करता है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर इसके बारे में मज़ीद बात करें तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। दुआओं में याद रखिएगा। हमें इसी तरह ही अपना प्यार देते रहें। चैनल को किसी भी जड़ी बूटी के मुतल्लिक़ जानने के लिए कमेंट्स में आप रब्ता कर सकते हैं। आगे इसको शेयर करें। बहुत शुक्रिया। दुआओं में याद रखें। मोहम्मद उमर।